क्या आप जानते हैं कि ब्लू व्हेल दुनिया का सबसे बड़ा जीव है? इसकी लंबाई 30 मीटर 100 फीट तक हो सकती है और वजन 200 टन से ज्यादा होता है। इसका दिल एक कार के आकार का होता है और इसकी धड़कन को 2 मील दूर तक सुना जा सकता है। एक ब्लू व्हेल रोजाना 4 टन तक krill खा सकती है। ये इतनी तेज होती है कि पानी में 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तैर सकती है। हैरानी की बात यह है कि ब्लू व्हेल की गर्जना 188 डेसिबल तक जा सकती है, जो किसी भी जानवर की सबसे तेज आवाज है।